हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे वीएन वीडियो एडिटर में साउंड नहीं आ रहा है। अगर आप कोई भी ऑडियो को उसमें इंसर्ट किए हैं, उसमें लगाए हैं और उसमें साउंड नहीं आ रहा है तो आप कैसे उसे फिक्स करेंगे, इस वीडियो पर आपको यही सीखने को मिलेगा। अगर आप इस सपोर्ट पापा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ घंटे के साथ बजाइएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, ये सबसे पहले हम कोई एक ऑडियो को यहाँ पे इंसर्ट करना होगा और कैसे यह काम करता है आपको हर एक स्टेप्स में समझ लीजिए, तो ही आगे आप जो भी होगा आप समझ पाएंगे। सबसे पहले हम वीएन वीडियो एडिटर को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं पहले से कोई भी एक प्रोजेक्ट को हम ओपन करेंगे। यहाँ पे इस तरह का प्रोजेक्ट फिर से आता है, थोड़ा सा ऐड आ रहा है, इसको हम स्किप करेंगे और यहाँ से यहाँ पे आ गया। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई एक प्रोजेक्ट पे हम टैप कर लेते हैं। इस तरह यहाँ पे बहुत सारा आपको प्रोजेक्ट पहले से भी सेव था, तो इस पर टैप करके हम इस प्रोजेक्ट को ले आए हैं। अब यहाँ पे देखिए, जो ध्यान देने वाली जो बात है, अगर उसमें होगा क्या, अगर यहाँ पे ये जो वीडियो देखिए, ये जो फोटो है ऊपर में वीडियो है, ठीक है ना, तो आपको क्या करना है, इस पे अगर आपका साउंड का अगर कम ज़्यादा इसमें होगा तो आपको ऐसा करना है। देखिए, जो आपका यहाँ पे वीडियो आप इंसर्ट किए हैं पहले से, आपको वहाँ पे क्या करना होगा। देखिए, आपको ध्यान देने वाली बात है। देखिए, ये यहाँ पे देखिए, इस तरह ऊपर में जो इस तरह सेलेक्ट कर देना है, अंगुली जो आपका अंगुली है उसे टैप कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे वॉल्यूम पे टैप करके इसको बढ़ा देना है। देखिए, ये तो नीचे वाला फोटो है, इस कारण से यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो मैं ऊपर वाला पे टैप कर दिया। अब यहाँ पे नीचे जो स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे साउंड का या वॉल्यूम लिखा गया है, इस पर टैप कर देंगे और यहाँ से 100 कर देंगे। तो देखिए ठीक है। अगर आप कोई अन्य ऑडियो उसमें इंसर्ट किए होंगे, जैसे आपको पहले सब बताए थे, अगर यहाँ पे जो यहाँ पे देखिए, ये जो गैलरी का आइकन है, फिर फोटो है, फिर टेक्स्ट का है, फिर ऑडियो का है, तो इस तरह ऑडियो पे आपको ऐसा टैप कर देना है और टैप करने के बाद यहाँ पे इस तरह स्क्रॉल कीजिएगा और वॉल्यूम पे से जाके इस तरह फुल 100% करने के बाद यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। तो क्या होगा कि आपका ऑडियो पूरा प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो यही होता है, अगर आपका वीएन वीडियो एडिटर में साउंड आवाज़ नहीं आता है तो आप जिस तरह मैंने बताया कि आपको यहाँ पे जो आपको यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे ये पूरा वीडियो है, तो इसको इस तरह टैप कर देना है, यहाँ पे वॉल्यूम पे चल जाना है, इसको 100 कर देना है। ये सब कुछ नहीं करना है, फेड इन फेड आउट को 0 ही रखना है और यहाँ से ओके कर देना है। तो क्या होगा, यहाँ से आपका जो आवाज़ है यहाँ पे पूरा आना शुरू हो जाएगा। तो आपको जैसे आप कोई भी अन्य ऑडियो फाइल को इसमें आप इंसर्ट करेंगे, तो आपको हमेशा ये चीज़ ध्यान देने वाली इसमें बात है कि अगर आप ऑडियो फाइल को यहाँ पे इंसर्ट करते हैं तो उस पर इस तरह टैप कर दीजिएगा। तो टैप करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको वॉल्यूम पे चल जाना है और यहाँ पे जाइएगा, उसका 100 कर देना है। फेड इन फेड आउट को आपको 0 ही रखना है और जो वॉल्यूम है वो 100 कर देना है। इधर से जो एक तरफ ओके का बटन है, आपको यहाँ पे ओके कर देना है। तो क्या होगा कि आपका वॉल्यूम आना शुरू हो जाएगा और मतलब जो भी आपका जो साइलेंट मोड था, आपका कोई अब कुछ भी बोल रहे होंगे या फिर कोई भी आपका वीडियो रिकॉर्ड होगा तो वो नहीं आ रहा था, तो इसमें साउंड आना शुरू हो जाएगा। अगर आपको इसमें कुछ भी पूछना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद है, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ घंटे का साथ दबा दीजिएगा। फिर भी तक वीडियो में जय हिंद, वंदे मातरम।